जो चोर गाड़ियों को चोरी करके ले जाते हैं, आज उनके गाड़ियों का पापड़ बनेगा। चलो देखते हैं कौन सी गाड़ी चोरी की है। लगता है यही गाड़ी चोरी। बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब और अपने सच्चे 5 दोस्तों को वीडियो को शेयर और कमेंट में सरस्वती माँ जरूर लिखकर जाना।